क्या आई बाऊ? क्या आप जानते हैं कि जम्भाई सिर्फ इंसानों में ही नहीं बल्कि कुत्तों में भी छूत की होती है? अगर आपका कुत्ता आपकी जम्भाई के बाद जम्भाई लेता है तो इसका मतलब है कि आप दोनों की बॉन्डिंग बहुत गहरी है। ये एक प्यारा संकेत है कि आप दोनों के बीच की समझदारी कितनी मजबूत है। तो अगली बार जब आप जम्भाई लें, अपने प्यारे दोस्त को ध्यान से देखें। क्या वह भी जम्भाई ले रहा है? अगर हाँ, तो आप दोनों की दोस्ती को एक और प्यारा सबूत मिल गया है।